पहाड़ों के पीछे एक खामोश जंगल था, जहां रात के वक्त पते सितारों की तरह चमकते थे। कहते हैं इस जंगल के अंदर एक खफिया बाग छिपा है, जहां जमीन तारों की रोशनी से जगमगाती है। इसी जंगल में एक परी भी रहती थी, जिसका नाम सीरा था। उसके बाल लंबे घने चांदी जैसे थे और उनके समंदर के जैसी नीले थीं। एक रात जब सीरा अपने कमरे में बैठी अपने बाल संवार रही थी, उसे किसी की आहट महसूस होती है। वो खुली खिड़की के पास जाती है तो हवा का एक ठंडा झोंका उसके बाल उड़ाने लगता है। सीरा आगे हो के देखती है, मगर उसे कुछ नजर नहीं होता। सीरा आहट की तलाश में बाग में निकल जाती है। रात की तारीकी हर तरफ छाई होती है और वो किसी आहट की तलाश में होती है। तभी बाग के एक कोने में उसे कुछ हलचल महसूस होती है तो वहां एक जगनू होता है। सीरा जैसे ही जगनू को उठाती है, जगनू उड़कर सीरा के पास ओ के बताता है कि तारों की रोशनी वाला बाग मुरझा रहा है, जिन मूर्ख वहां की रोशनी पी रहा है। सीरा अपनी छुरी उठाती है और चांदी के रास्ते पर उड़ जाती है। दरख्त जाग उठते हैं और पत्ते सरगोशियां करने लगते हैं। रोशनी की परी वापस जा रही है। वो उड़कर एक जगह पर पहुंच जाती है। सामने एक बड़ा सा सब्ज रंग का पत्थर होता है। सीरा पत्थर को हाथ से ऊपर उठाती है तो सामने नीले रंग का एक बाग नजर आता है। इस बाग के फूल पीले और गुलाबी रंग के हैं। इस बाग में एक नदी बहती है, जिसका पानी शीशे की तरह साफ और शफाफ है। रात के वक्त वो बाग ऐसे चमकता है जैसे फूल नहीं, सितारे आसमान पर चमक रहे हैं। जहां फूलों के बीच तारों जैसे अगते थे, मगर ये क्या आद है, बाग के फूल मरझा चुके थे। उनकी रोशनी मद्म पड़ चुकी थी, फूलों की रोशनी कैद थी। एक स्याह आईने में बाग के दरमियान में एक बहुत बड़ा आईना पड़ा हुआ था और उस आईने में एक काला साया सांस ले रहा था। मूर्ख स्याह जिन, ये रोशनी तुम्हारी नहीं, सीरा ने कहा। मूर्ख, अब अंधेरा कभी नहीं जाएगा। सीरा ने छुरी आसमान की तरफ उठाई तो एक लम्हे में रोशनी के दायरे फैलने लगे। अंधेरा पगलने लगा। मूर्ख सीरा पर वार करता है, मगर सीरा वही वार मूर्ख की तरफ पलटा देती है। जिन मूर्ख धवां बन के गायब हो जाता है। सारा बाग फिर से रोशनी से भर जाता है। सारा बाग को देखकर खुश होती है। सीरा तारों की रोशनी वाले बाग को बचा के बहुत खुश होती है।